हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज आपका अपने यूट्यूब चैनल आरजे गोट फार्म पर। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सिरोही अजमेरी गोजरी नस्ल के अंदर बहुत ही शानदार और टॉप क्वालिटी की प्रेग्नेंट बकरियों का लोड। जिस किसी भाई को फार्मिंग के लिए प्रेग्नेंट बकरियों का लोड चाहिए तो आ जाइए आरजे गोट फार्म पर। मोबाइल नंबर स्क्रीन पर प्लेस हो रहे हैं, आप मोबाइल नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए। मोबाइल नंबर है 9216312801। इन नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करके माल के बारे में पूरी की पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हो। बाकी मैं आपको माल की क्वालिटी के बारे में बताता हूँ। हमारे पास अभी सिरोही, अजमेरी, गुजरी और सोजत के अंदर अभी हमारे पास प्रेग्नेंट बकरियों का पूरा लोट मौजूद है। इस पूरे लोट के अंदर हमारे पास कुछ मेल है तो कुछ फीमेल भी है। मेल और फीमेल बकरियों का पूरा लोट है। आधे मेल है, आधे फीमेल बकरियाँ, प्रेग्नेंट बकरियाँ, और आधे फार्मिंग के लिए किड्स है, जिसको आप अगले साल कुर्बानी के लिए नए हेवी वेट के बकरे बना सकते हो। तो दोस्तों, क्वालिटी आपके सामने, एक नंबर क्वालिटी का हमारे पास माल अवेलेबल है। हमेशा की तरह ही हमारे पास माल के अंदर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाता। माल एक नंबर क्वालिटी का आपको मिलेगा। क्वालिटी आपकी आंखों के सामने है। लंबी हाइट के बकरियां हैं, बड़े फ्रेम की बकरियां हैं, लंबी हाइट के बकरे हैं। तो दोस्तों, अगर जिस किसी भाई को ऐसा माल चाहिए तो संपर्क कर सकता है आरजे गोट फार्म से। हमारे गोट फार्म की लोकेशन मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। हमारा गोट फार्म है राजस्थान, अजमेर, प्रॉपर अजमेर के अंदर अपना गोट फार्म है। जो कोई भी भाई अजमेर आता है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, माल के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हो। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ, हमारा जो गोट फार्म है, फार्मिंग की बकरियाँ, छोटे फार्मिंग किट्स, कटिंग का माल हो गया, सिप हो गई, बेड़े हो गई, हर तरह का माल अवेलेबल रखता है। जिस किसी भाई को किसी भी तरह का माल चाहिए तो हमसे कांटेक्ट कर सकता है। और आपको माल बिल्कुल रीजनेबल प्राइस के अंदर, होलसेल प्राइस के अंदर आपको पूरा का पूरा माल दिया जाएगा। हमारे यहाँ पर होलसेल का काम है, रिटेल का काम नहीं है, होलसेल का काम है। आप ये देख सकते हो गुजरी के बहुत ही प्यारे प्यारे बच्चे। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।